أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله عليه وآله وبارك وسلم. السلام عليكم. مجھے بتائیے گا آواز، سکرین، دونوں چیزیں کلیئر ہیں آپ سب کو؟ وائس اور سکرین دونوں اوکے ہیں؟ ٹھیک ہے جی. گزشتہ سے بے وستہ، کوئی سوال، کوئی مسئلہ، کوئی پریشانی؟ جی شدید، کوئی سوال اگر ہے تو بتائیے. ہم لوگوں نے کنٹرولز کا ایریا شروع کیا ہے، اور جتنی کل باتیں دیکھی تھی، اگر اس میں سے کوئی سوال ہے تو ضرور ڈسکس کریں، پہلی فرصت میں ڈسکس کریں، پھر آگے چلتے ہیں. ایبسولوٹ اشورنس دے رہے ہیں کہ کوئی سوال نہیں ہے؟ دیکھ لیں. جیتا آپ بالکل ایبسولوٹ بات کر رہی ہیں، موزمہ آپ بھی، امیمہ آپ بھی، اتنی زیادہ ایبسولوٹ اشورنس نہ دیں. دیکھیں ابھی فائیو کا ایک سوال لے کر آئے گا. فائق سوال لاؤ گے نا؟ پریا نے بھی سوال پوچھنا ہے. جی آپ دونوں کے اوپر میں بیٹھ کر رہا ہوں، کوئی سوال ہے تو بتائیے. فائق اور فریا، اینی کوشچن گائز؟ سر اوور ایسٹیمیشن ہے یا انڈر ایسٹیمیشن ہے؟ یہ ایسٹیمیشن ہے، اب آپ کے سوال کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا کہ کیا میں اوور تھا یا میں انڈر تھا، مگر ایسٹیمیشن تو ہے. اگر پڑھا ہے تو سوال ہونا چاہیے، اگر پڑھا ہی نہیں ہے پھر سوال بھی نہیں بنتا. جی فائق بھائی ہمیں سن رہے ہیں تو بتا رہے ہیں، کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں. جی فائق، لائک فائق، فائق نے ریسپانس ہی ہمیں نہیں دیا، کوئی بات نہیں، آگے آگے سب نہیں ہے کوشچن. ٹھیک ہے جی، تو اس کا مطلب ہے کہ میں آپ کو اوور ایسٹیمیٹ کر رہا ہوں. مجھے تھا کہ شاید سوال آئیں گے، ہر بچے کے پاس کم سے کم چار چار پانچ پانچ سوال ہوں گے، بچے پڑھ کے آئے ہوں گے، مگر آپ لوگوں نے کہا نہیں سر آپ ہمیں بہت زیادہ ریٹ کرتے ہیں، کیسی باتیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، یس آئی نو ٹاپک ایزی تھا، تو اسی لیے آپ کو میں تنگ کر رہا ہوں بار بار. ٹھیک، آج بھی کوئی مشکل بات ہم لوگوں نے کرنی نہیں ہے، اور جی I got the point. Okay. Internal controls. آج کا ہمارا ٹارگیٹ اس کے ایلیمنٹس، ایلیمنٹس آف انٹرنل کنٹرول. اگر ہم تھوڑا سا غور کریں نا، تو یہ پانچ ایلیمنٹس ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں کسی بھی انٹرنل کنٹرول کے سسٹم کے اندر. مجھے یہ پانچ ایلیمنٹ دیکھنے کو ملتے ہیں. پہلا ہے کنٹرول انوائرمنٹ، دوسرا ہے کنٹرول ایکٹیویٹیز، تیسرا ہے انفارمیشن سسٹم، چوتھا ہے رسک اسیسمنٹ، اور پانچواں ہے مانیٹر. جب بھی آپ نے ایک سیٹ اپ لگانا ہے، کنٹرولز کو ڈیولپ کرنا ہے، تو آپ کو ان پانچ چیزوں کو
इवेलुएट करना चाहिए, ये पांच कंपोनेंट्स, ये पांच एलिमेंट्स मौजूद होने चाहिए। एक अच्छा इन्वायरमेंट हो, एक अच्छा माहौल हो, उस माहौल में अच्छे कंट्रोल्स डेवलप हुए हों। बेसिकली इन पांच बातों में जो टेक्निकल बात है ना, वो ये दूसरी है। ये बेसिकली जब हम लोग इंटरनल कंट्रोल्स की बात करते हैं तो वो होती है कंट्रोल एक्टिविटीज। ये तीसरा इंफॉर्मेशन सिस्टम, वो लोग डिजिटाइज होके चल रहे हैं या नहीं। रिस्क असेसमेंट, उसको असेस करेंगे, सजेस्ट करेंगे क्या क्या कंट्रोल्स लग सकते हैं, मिटिगेट करेंगे थ्रेट्स पर। और आखिरी मॉनिटरिंग, याद है ना, कंट्रोल्स को मॉनिटर भी करना होता है। तो अब अगर आपसे कोई भी पूछेगा, भाई बताओ कि इंटरनल कंट्रोल्स के एलिमेंट्स कौन कौन से होते हैं, तो आपने क्या बताना? सबसे पहले एक अच्छा इन्वायरमेंट चाहिए मुझे कंट्रोल्स को सेटअप करने के। फिर वो कंट्रोल्स इटसेल्फ कैसे, कंपनी का इंफॉर्मेशन सिस्टम इलेक्ट्रॉनिकली काम कर रहा है या मैनुअली काम कर रहा है, रिस्क असेसमेंट और एंड के ऊपर मॉनिटर। अब जरा बारी बारी इनको पढ़ते हैं कि ये सारी बातें क्या है। यही पांच बातें हैं जो अभी हम लोग देख कर आए हैं, रिपीट कर देते हैं एक दफा ताकि किताब से भी आपको आइडिया हो जाए। कंट्रोल एनवायरनमेंट, कंट्रोल एक्टिविटीज, इंफॉर्मेशन सिस्टम, रिस्क असेसमेंट प्रोसेस, कंट्रोल्स की मॉनिटरिंग। कंट्रोल एनवायरनमेंट, मुझे ये बताएं, अगर एक कंपनी के जो बड़े हजरात हैं, जो डायरेक्टर्स हैं, जो ओनर्स हैं, जो सीनियर मोस्ट पर्सन्स वहां पे काफी टाइम से काम कर रहे हैं, अगर वो ही सीरियस नहीं है कंट्रोल्स को देखे, तो क्या नीचे की लेयर कभी सीरियस होगी? नहीं होगी, कभी भी नहीं होगी। नीचे की लेयर कभी भी सीरियस नहीं होगी अगर टॉप मैनेजमेंट ही सीरियस नहीं है कंट्रोल्स को लेकर। अच्छा, अगर एक कंपनी ने अपने फैक्ट्री के अंदर या अपने ऑफिस के अंदर कंट्रोल्स को इंप्लीमेंट करना, तो सबसे पहले एक्टिव पार्ट किसको लेना चाहिए? सबसे पहले रोल मॉडल कौन बने अगर आपने कंट्रोल सेटअप करने हैं? अपर मैनेजमेंट। अपर मैनेजमेंट के व्यूज, वो कितना अवेयर है, उनके एक्शंस क्या कहते हैं, उनका एटीट्यूड क्या कहता है कंट्रोल्स को लेके, जब तक वो ही एग्जाम्पल सेट नहीं करेंगे। वो कहते हैं ना, लीड फ्रॉम द फ्रंट। तो जब तक ये लोग ही लीड नहीं करेंगे फ्रॉम द फ्रंट, तब तक आप एक अच्छा कंट्रोल एनवायरनमेंट कभी भी डेवलप नहीं कर सकते। तब तक आप एक अच्छा कंट्रोल एनवायरनमेंट कभी भी डेवलप नहीं कर सकते। देखिए, स्ट्रॉन्ग कंट्रोल एनवायरनमेंट कौन सा होगा, जहां पे मैनेजमेंट हाई लेवल ऑफ कमिटमेंट शो कर रही है टू वर्ड्स कंट्रोल, और ना सिर्फ कमिटमेंट बल्कि वो खुद मैदान में उतर के कंट्रोल्स को डिजाइन कर रहे हैं, इंप्लीमेंट कर रहे हैं और फीडबैक बना रहे हैं, ऊपर भी काम कर रहे हैं। बट जहां पे जो लोग चला रहे हैं कंपनी को, जो टॉप मैनेजमेंट है, वो ही फजूल है, तो उस कंपनी का फिर अल्लाह ही हाफिज है। उसका सिस्टम ऑलरेडी क्या हुआ होगा, वीक हुआ होगा। तो अगर मुझे एक कंपनी में अच्छा सेटअप लगाना है, तो उसके लिए मुझे मैनेजमेंट से इंटेग्रिटी और एथिकल वैल्यूज चाहिए होंगे, मुझे उनकी कमिटमेंट देखनी है, उनकी कॉम्पिटेंस देखनी है, उनकी पार्टिसिपेशन देखनी है, मैनेजमेंट की फिलॉसफी देखनी है, उनका काम करने का तरीकाकार देखना है, इदारे का स्ट्रक्चर देखना है, कितनी अथॉरिटी दी जाती है, कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, और एचआर
क्या इस चीज को प्रॉपरली ट्रेन कर रहा है या नहीं कर रहा। तो एक अच्छा वर्क एनवायरनमेंट, एक अच्छा कंट्रोल एनवायरनमेंट बनाने के लिए इन फैक्टर्स का या इन एलिमेंट्स का होना लाजमी है। इंटेग्रिटी, कॉम्पिटेंस, मैनेजमेंट की पार्टिसिपेशन, ऑपरेटिंग स्टाइल, उनका काम करने का तरीका, उनकी फिलॉसफी, उनका स्ट्रक्चर, रिस्पॉन्सिबिलिटी और एचआर पॉलिसीज। तो अगर एक स्ट्रॉन्ग कंट्रोल एनवायरनमेंट हो, इसका मतलब है कि कम कंट्रोल से भी और कम काम करके भी गुजारा चल सकता है। बट अगर मैनेजमेंट ही ज्यादा कॉम्पिटेंट ना हो, ज्यादा पार्टिसिपेट ना कर रही हो, इंटेग्रिटी ना दिखाए, फिलोसॉफिकल काम ना करे, एचआर भी फजूल सा हो, तो वहां पे कभी भी कंट्रोल स्ट्रांग नहीं होंगे और वहां पे मुझे ज्यादा डिटेल से काम करना पड़ेगा, मुझे अपने सब्सटेंटिव बढ़ाने पड़ेंगे। तो दिस इज ऑल अबाउट कंट्रोल एनवायरनमेंट, दिस इज ऑल अबाउट कंट्रोल एनवायरनमेंट। फिर रिस्क असेसमेंट प्रोसेस, याद करें कोड ऑफ एथिक्स, वहां पे थ्रेट्स होते थे, बताएं जरा मुझे, कोड में थ्रेट्स पड़े हैं? थ्रेट्स के बाद उन थ्रेट्स को इवेल्युएट करते थे? इवेल्युएट करने के बाद उसके सेफगार्ड लगाते थे? तो यहां पे भी जब आप कंट्रोल्स लगाने बैठे, तो सबसे पहले आपने देखना है कि आपका रिस्क क्या है, किस रिस्क को आपने कंट्रोल करना है, उस रिस्क को आइडेंटिफाई करें, उसको रिकग्नाइज करें, उसकी एग्जिस्टेंस देखें, उसकी ताकत देखें, उसका पोटेंशियल देखें, उसके बाद उसको असेस करें कि क्या ये वीक है या ये स्ट्रांग है, उसकी रैंकिंग क्या है, और एंड पे उसको मैनेज कैसे करना है, उसके सेफगार्ड्स कौन से होंगे, आपको उस रिस्क को कवर करने के लिए कौन से कंट्रोल्स इंप्लीमेंट करने चाहिए, आपको उस रिस्क को कवर करने के लिए कौन से कंट्रोल्स लगाने चाहिए। दिस इज कॉल्ड रिस्क असेसमेंट प्रोसेस। पहले रिस्क देखा कि रिस्क क्या है, फिर देखा कि उस रिस्क की अहमियत ज्यादा है या कम है, इवेल्युएट किया, असेस किया, फिर उस रिस्क को खत्म करने के लिए मैंने कंट्रोल्स लगा लिए। भाई रिस्क ये है कि क्लास का इंटरनेट डाउन हो सकता है, ये रिस्क है, ये रिस्क मैंने आइडेंटिफाई कर लिया, रिकग्नाइज कर लिया कि ये एग्जिस्ट करता है। अच्छा, कितनी दफा नेट जा सकता है, उसका पोटेंशियल कितना है, 2 दफा, 4 दफा, 6 दफा, असेस कर रहा हूं कि हाँ वाकई में ये सिग्निफिकेंट है, क्योंकि जब नेट जाएगा बच्चे भी डिस्टर्ब होंगे, जिस फ्लो से पढ़ रहे हैं वो फ्लो भी हमारा टूट जाएगा, फिर वापस आते आते टाइम लगाते लगाते 5 से 10 मिनट लग जाते हैं। अच्छा, अब इसको मैं कवर कैसे करूं, कवर मैं ऐसे करूंगा कि मैं यूपीएस लगवा लूं, जिससे लाइट अगर जाए तो फौरन से यूपीएस में कन्वर्ट हो जाए, क्लास में नहीं ड्रॉप ना हो, या अगर इंटरनेट का इश्यू है तो मैं अपने पास एक जोंग की डिवाइस रख लूं और मैं उसी से क्लास करवाऊं, क्योंकि अगर मेरा नेट चला भी जाता है कॉलेज का या ऑफिस का, तो वो डिवाइस का नेट तो हर वक्त आ रहा होगा। दिस इज हाउ, दिस इज द कंट्रोल। रिस्क क्या था, एकदम से लाइट जाएगी तो नेट चला जाएगा, ये रिस्क मैंने ढूंढा, असेस किया, और अब उसके ऊपर क्या लगा रहा हूं, कंट्रोल्स लगा रहा हूँ, उसको मैनेज कर रहा हूँ कि कैसे मैं उस रिस्क को कम कर सकता हूँ, कैसे मैं उसके साथ डील कर सकता हूँ। सर, आपको 2:10 में एक लिस्ट दी गई थी, वो लिस्ट याद है, हम लोगों ने कहा था कब कब हम लोग चेंज को वैलिडेट कर सकते हैं, जब बंदा चेंज हो जाए, सीनियर मैनेजमेंट चेंज हो जाए, कंपनी का फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क चेंज हो जाए, कोई नया लॉ आ जाए, कंपनी ग्रोथ कर रही हो, वो वाली बातें याद है, 2:10 वाली बातें, जरा ये लिस्ट पढ़ के देखिएगा क्या ये लिस्ट वही बातें तो नहीं कर रही,
वो कहता है रिस्क कैसे कैसे आ सकता है, तो वही तमाम बातें यहां पे रिपीट हो रही। नया बंदा, नया सिस्टम, रैपिड ग्रोथ, नई टेक्नोलॉजी, नया मॉडल, रीस्ट्रक्चरिंग, फॉरेन में जा चुके हैं, नया अकाउंटिंग डाटा डेवलप हो चुका है, तो ये सारे सर्कमस्टांसेस हैं, सारे फैक्टर्स हैं जिसको अगर मैं चेंज करूंगा, जिसको अगर मैं चेंज करूंगा तो उसका रिस्क आ सकता है, एक रिस्क डेवलप हो सकता है। भाई कंपनी अगर अचानक से इंपोर्ट शुरू कर दे तो इंपोर्ट के अंदर जितने भी रिस्क हैं, जितने भी उसके बिजनेस रिस्क हैं इंपोर्ट वाले, वो सारे पैदा हो जाएंगे। कंपनी नई टेक्नोलॉजी ले आए, उसके साथ जितने भी रिस्क हैं वो भी साथ आएंगे। कंपनी ने नए बंदे अब अपॉइंट कर लिए हैं, अब नए बंदों के साथ नया रिस्क आएगा कंपनी के अंदर। कंपनी अपना काम फॉरेन ऑपरेशंस में ले गई है, अब उसके अंदर क्या रिस्क है वो भी हमें कवर करने हैं थ्रू इंटरनल कंट्रोल्स। तो पहले मुझे क्या सेट करना है, पहले मुझे सेट करना है कंट्रोल एनवायरनमेंट, कर लिया। अब उसके बाद असेस करना है कि रिस्क क्या है, कितना है, और कैसे मैं उसको मैनेज कर सकता हूं, और इस कैसे कैसे डेवलप हो सकता है, ये सारी बातें हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। फिर तीसरी चीज, और उसके बाद छोटी सी ब्रेक कर लेते हैं, इंफॉर्मेशन सिस्टम, ये तीसरी चीज है। आईएस, एनवायरनमेंट फिजिकल समझ आ गया, उस एनवायरनमेंट के अंदर रिस्क समझ आ गया, अब आईएस, आईएस बेसिकली क्या है, वो इंसान जो कि काम कर रहे हैं, जिस सॉफ्टवेयर में वो काम कर रहे हैं, उस सॉफ्टवेयर पे कौन सा डाटा डाला जा रहा है, क्या उसके प्रोसीजर्स हैं, और ओवरऑल इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, कंपनी कैसी है, इदारे का वो कैसा है, सिस्टम कैसा है। भाई कंपनी को क्या करना चाहिए, कंपनी को करना चाहिए कि वो हर बिजनेस ट्रांजेक्शंस को रिकॉर्ड करे, कोई डाटा मिस ना हो, जैसे ही डाटा इनके पास आ जाए फौरन से उसको आइडेंटिफाई करके रिकॉर्ड कर ले, ताकि चांसेस ऑफ फेलियर कम से कम हो सके। चाहे मैनुअल करें चाहे कंप्यूटराइज करें, मगर डाटा सिस्टम में जाना चाहिए, चाहे मैनुअल करें चाहे कंप्यूटराइज करें, डाटा सिस्टम में जाना चाहिए। फिर उस डाटा से टूल्स को यूज करते हुए फाइनेंशियल बनाए। उससे पहले क्या बनेंगे, रिकॉर्ड्स बनेंगे, और उसके बाद क्या बनेगा, फाइनेंशियल बनेंगे। तो ये है कहानी इंफॉर्मेशन सिस्टम की। लेट मी गिव यू एन एग्जांपल, कॉलेज में जब आप आते हैं ना फिजिकल एनरोलमेंट्स के लिए, तो फ्रंट ऑफिस के पास हर वक्त बच्चों का रश लगा रहता है, और वो बच्चों से क्या फिल करवाते हैं जिससे डेटा बच्चों का उनके पास आ जाता है, जरा बताएंगे फ्रंट ऑफिस क्या देता है बच्चों को फिल करने के लिए, जिससे बच्चा अपना डाटा एडमिशन फॉर्म। अब अगर प्रिंसिपल ने देखना हो कि डे एंड के ऊपर कितने एनरोलमेंट्स हुई हैं, और इंतजामिया सुबह से लेकर शाम तक बच्चे ही हैंडल कर रही है, फॉर्म पे फॉर्म बना रही है, और फॉर्म फिजिकली पड़ा हुआ है, मगर प्रिंसिपल ऑफ कॉलेज के पास उतना टाइम नहीं कि वो आगे फिजिकल इंस्पेक्शन करें। कॉलेज का जो प्रिंसिपल है उसने क्या कहा होगा कि भाई डेटा साथ साथ सिस्टम में डालना है, वो पीपल, वो फ्रंट ऑफिसर्स अपना काम कर रहे हैं, डेटा ले रहे हैं बच्चों से हार्ड फॉर्म में। अब ये हार्ड फॉर्म में आया हुआ डेटा किस में जाएगा, सॉफ्ट फॉर्म में जाएगा, सॉफ्टवेयर में जाएगा, थ्रू थ्रू अ लैपटॉप या सिस्टम, उसका हार्डवेयर, थ्रू लैपटॉप या सिस्टम उसका हार्डवेयर। तो उस फ्रंट ऑफिसर ने क्या करना है, उसने हर फॉर्म को सिस्टम में डालना और चेक करना है कि क्या सही से उसकी एंट्री रिकॉर्ड हो गई या नहीं हो गई। अब वो मैनुअल डाले या कंप्यूटराइज डाले वो उनके ऊपर है, और उससे क्या होगा, उससे रिपोर्ट्स जेनरेट होंगी, उससे रिपोर्ट्स जेनरेट होंगी कि भाई आज के दिन में किस सब्जेक्ट में किस टीचर के पास कितने एनरोलमेंट्स हुई हैं, कौन सा रूम मेरा फुल हो गया है, कौन सा बैच मेरा फुल हो गया है, क्या कोई नया बैच आ रहा है नहीं आ रहा, बच्चों की डिमांड क्या है, वो सारी चीजें
जो बच्चा एडमिशन फॉर्म पे लिख के जाता है कॉलेज की एक टीम को अलग से वो फॉर्म सिस्टम में एंटर करने हैं, जिसको फिर ये जो ओनर है वो इस्तेमाल करेगा डाटा वैलिडेट करने के लिए, डाटा चेक करने के लिए। यहां तक आई वुड लाइक आप एक दफा किताब से रीड कर लें और उसके बाद हम आगे चलते हैं। जल्दी से रीड कर लें, आई एम गिविंग यू 5 मिनट्स, जस्ट 5 मिनट्स, फटाफट से रीड करें फिर आगे चलते हैं। हाँ जी, रीडिंग हो गई, बातें आसान है। अच्छा जी, अब आए जरा चौथे पॉइंट पे, दैट इज कंट्रोल्स। ये है असल वाले कंट्रोल्स। अच्छा, कंट्रोल्स को ना हम लोग क्या करते हैं, तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं। एक है प्रिवेंटिव, प्रिवेंटिव, एक है डिटेक्टिव, और एक होता है करेक्टिव। यानी कि कंट्रोल्स तीन तरह के होते हैं। कुछ प्रिवेंट करते हैं, प्रिवेंट कहते हैं किसी को रोकने को, कुछ डिटेक्ट करते हैं। डिटेक्ट मींस अगर कोई खराबी है तो उसको फौरन से रिपोर्ट कर रहे हैं, और करेक्टिव खराबी हो गई मगर बाद में उसको ठीक किया जा सकता है। तो ये उर्दू में लिख ले, प्रिवेंटिव इज वो कंट्रोल्स जो कि
रिस्क को शुरू में ही रोक देते हैं, प्रिवेंट कर लेते हैं, रिस्क को शुरू में ही पकड़ लेते हैं। डिटेक्टिव, इनके पास प्रिवेंशन की ताकत नहीं होती है, मगर ये आपको इंटीमेट कर देते हैं, आपको बता देते हैं कि भाई ये रिस्क आ सकता है, ये रिस्क आ गया है, डिटेक्ट कर लिया। और तीसरा क्या है? करेक्टिव, ये बुरे काम होने के बाद जागते हैं और बाद में चीजों को ठीक कर रहे होते हैं, तो ये करेक्टिव कंट्रोल्स है। अच्छा, तो प्रिवेंटिव क्या है? दे आर डिजाइन टू डिस्करेज एरर्स या इररेगुलरिटीज फ्रॉम अकरिंग। ये शुरू में ही अकरिंग के साथ ही पकड़ के साइड पे फेंक देते हैं मसलों को। डिटेक्टिव, इनका काम सिर्फ तलाश करना है, तलाश करके किल नहीं करना। करेक्टिव, इनका काम यह है कि वो सिस्टम को पहले जैसे रिस्टोर कर देते हैं ताकि हार्मफुल इवेंट जो आया था वो उससे बाहर निकल आए। अब इसकी कुछ एग्जाम्पल्स भी हैं, जिस तरह सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी। अभी कल हम लोगों ने एक कॉन्सेप्ट देखा था, कार, CAR, कस्टडी ऑथराइजेशन रिस्पॉन्सिबिलनेस। एक एसेट की कस्टडी, उसकी ऑथराइजेशन और रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर एक ही बंदे के पास हो, भाई कंपनी की गाड़ी है, कंपनी ने गाड़ी एडमिन को दी हुई है, उसकी कस्टडी में है, अच्छा उसी ने ऑथराइज करना है कि गाड़ी कौन लेके जाएगा कौन लेके नहीं जाएगा और वो ही रिस्पॉन्सिबल है, तो जरा मुझे ये बताइए, क्या जब सारा कंट्रोल एक बंदे के हाथ में आ गया है तो क्या चांस ऑफ रिस्क बढ़ गया या कम हो गया? जब सारा कंट्रोल एक ही बंदे के हाथ में है, कैश भी उसके पास है, इस्तेमाल भी उसने करना है और कैसे इस्तेमाल करना है वो भी वही बताएगा, तो वो जहां मर्जी इस्तेमाल करवा ले, एंड पे किसी को भी रिपोर्ट दे दे, उसकी रिपोर्ट मान ली जाएगी, तो इससे रिस्क मेरा बढ़ जाता है। इसको खत्म करने के लिए मुझे क्या करना होगा? इसको खत्म करने के लिए मुझे क्या करना होगा? इस रिस्क को तोड़ने के लिए मुझे क्या करना होगा? मुझे हर चीज को डिफरेंट बंदों के हवाले कर देना। कैश की कस्टडी किसी और के पास होगी, खर्च करने के लिए ऑथराइजेशन कोई और देगा और ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी और के पास होगी। इसको हम कहते हैं सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटीज, यानी कि ड्यूटीज को तकसीम कर दिया गया है। अब एक बंदा दूसरे पे डिपेंड है, दूसरा बंदा तीसरे पे डिपेंड है, पहले वाला ऑटोमेटिकली तीसरे पे डिपेंड हो गया है, तो अब अगर कोई रिस्क होगा तो वो शुरू में ही उसको प्रिवेंट कर लिया जाएगा, रोक लिया जाएगा। मगर क्या प्रिवेंटिव कंट्रोल्स लगा के भी रिस्क ऑफ फ्रॉड किया जा सकता है? और अगर हाँ, तो कल हम लोग उसका एक नाम पढ़ा था, वो नाम क्या है? कौन सा ऐसा रिस्क है जो कि सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी को भी तबाह कर देता है? दैट इज राइट, दैट इज कॉल्ड कोलूजन, दैट इज कॉल्ड कोलूजन। ये बाकी बच्चों ने नहीं बताया अभी तक, सिर्फ दो बच्चों ने बताया मुझे, बाकियों को याद नहीं है, भूल गए, जान के नाटक कर रहे हैं। हाँ जी, दो बच्चों के अलावा किसी और ने बात नहीं की। अच्छा सर, अगर बैंक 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 के बाहर सिक्योरिटी गार्ड्स बैठे होते हैं, तो सिक्योरिटी गार्ड्स चोरों को अंदर आने से रोकते हैं या डिटेक्ट करते हैं या करेक्ट करते हैं? सिक्योरिटी गार्ड्स का काम क्या होता है? प्रिवेंट करना, शुरू में रोक लेना, शुरू में पकड़ लेना, प्रिवेंट करना। सर, अगर मैं चाहता हूं मेरे लैपटॉप में कोई अनऑथराइज्ड बंदा ना घुसे, तो मुझे क्या करना चाहिए? मैं कैसे प्रिवेंट करूं कि मेरे लैपटॉप में कोई अनऑथराइज्ड बंदा दाखिल ना हो? मैं पासवर्ड लगा दूं। तो क्या पासवर्ड, सिक्योरिटी कोड, फिंगरप्रिंट, क्या ये प्रिवेंटिव कंट्रोल्स हैं? अच्छा जी सर, कैमरा जो लगा होता है, क्या कैमरा चोरी होने से रोकता है या चोरी होने के बाद डिटेक्शन में हेल्प देता है?
कैमरा कैसा कंट्रोल है? कैमरा डिटेक्ट कर देता है कि भाई ये वाला बंदा आया था या ये वारदात इस टाइम पे हुई है, वो डिटेक्शन में आपको हेल्प देता है। अच्छा, अगर आपके सिस्टम में वायरस आ जाए तो सिस्टम के अंदर अचानक से एक स्क्रीन आएगी जिसपे लिखा होगा कि भाई वी हैव डिटेक्टेड अ वायरस, या तो उसको क्वारंटाइन कर दिया जाए, या आप बताएं इसको खत्म करना है, किल करना है, या इसको ऐसे ही रहने दो। तो क्या वो वायरस को अंदर आने से रोक बैठा? नहीं, वो प्रिवेंटिव तो नहीं है, मगर अब जब उसने पकड़ लिया है, डिटेक्ट कर लिया है, तो अब वो आपसे पूछ रहा है कि भाई इसका क्या करना है। तो ये कंट्रोल कौन सा है? ये कंट्रोल कौन सा है? डिटेक्शन है, डिटेक्शन है, करेक्शन नहीं है, डिटेक्शन है कि इसका क्या करना है। करेक्शन क्या होती है कि रिस्क फैल चुका है, अभी ये फैला नहीं था ना, अभी इसने शुरू में पकड़ लिया उसको, शुरू में ही डिटेक्ट कर लिया उसको। अच्छा जी, ये जो आपकी कॉल हिस्ट्री होती है, कॉल हिस्ट्री, क्या कॉल हिस्ट्री से मैं अंदाजा लगा सकता हूँ कि किस बंदे ने किस टाइम पे किसको कॉल की थी, किस बंदे से आपकी कितनी दफा बात हुई है? तो ये प्रिवेंशन है, डिटेक्शन है, या करेक्शन है? डिटेक्शन है, आप डिटेक्ट कर सकते हैं कि भाई इस बंदे ने। तो सर ये जो सिस्टम लॉग्स होते हैं, जो कॉल लॉग्स होते हैं, कि एक बंदा कब सिस्टम में लॉग इन हुआ, उसने क्या काम किया, कब तक वो साइन इन रहा, ये सारे डिटेक्टिव कंट्रोल है। अच्छा, करेक्टिव क्या है? आप जरा सुनिएगा बात गौर से, करेक्टिव कंट्रोल्स कौन से होते हैं? मैंने सर्विस एग्रीमेंट किया हुआ है कि आपने हर 2 साल के बाद आना है और आके मेरा सॉफ्टवेयर इवेल्युएट करना है और सारे वायरसेस को खत्म कर देना है। क्या मैं प्रिवेंशन कर रहा हूँ, करेक्शन कर रहा हूँ, या डिटेक्शन कर रहा हूँ? एक कंपनी को बुला के सारे वायरसेस निकाल रहा हूँ सिस्टम में से, ये करेक्शन कर रहा हूँ। दिस इज कॉल्ड करेक्शन ऑफ कंट्रोल्स। सर अचानक से फ्लड आ गया और मेरा मेन सर्वर जल गया, मगर मैंने डेटा ड्राइव पे बैकअप के तौर पे रखा था, तो ये जो मैंने ड्राइव के ऊपर बैकअप मेंटेन किया हुआ है, ये कौन सा कंट्रोल है? प्रिवेंटिव, डिटेक्टिव, या करेक्टिव? ड्राइव के ऊपर बैकअप पे डेटा पड़ा हुआ है, करेक्टिव है, डिटेक्टिव है, या प्रिवेंटिव है? क्या वो डेटा जो ड्राइव पे पड़ा हुआ है, क्या वो सैलाब को आने से रोक रहा है? नहीं, सैलाब को डिटेक्ट कर रहा है? नहीं, बट अगर कुछ जल जाए, खराब हो जाए, डेटा करप्ट हो जाए, तो मेरे पास उसका बैकअप मौजूद है। इट इज कॉल्ड कोरेक्टिव कंट्रोल, इट इज कॉल्ड कोरेक्टिव कंट्रोल। सर कंट्रोल्स के ना कुछ कैटेगरीज होती हैं, चार तरह की है। एक है एप्लीकेशन और जनरल कंट्रोल्स, फिर फिजिकल कंट्रोल्स कौन कौन से होते हैं, फिर परफॉर्मेंस रिव्यूज, और एंड के ऊपर कार, कस्टडी, ऑथराइजेशन और रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजैक्शन। ये एप्लीकेशन कंट्रोल्स क्या है, जनरल क्या है, इसके ऊपर हमारी बात कल होगी, इसको हम मजीद कल डिस्कस करेंगे। मैं एंडिंग पॉइंट आपके सामने बस ले आऊं आज का, दैट इज मॉनिटरिंग। सर मैनेजमेंट को चाहिए कि अपने कंट्रोल्स को क्या करें, रिव्यू करे, मॉनिटर करे सिस्टमेटिक बेसिस के ऊपर, और कंफर्म करे हमेशा कि क्या ये कंट्रोल्स मुनासिब तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, ताकि हम वे स्टेटमेंट्स को कम से कम एंटरटेन करें। तो इस स्लाइड से हम कहानी को कल आगे चलाएंगे, और इसके साथ जुड़ जाएगा ये वाला, ये स्पेसिफिक कंट्रोल्स लिमिटेशन हम लोगों ने बात कर ली हुई है, स्मॉल एंटिटीज, सिस्टम लॉग, और नोट्स और क्वेश्चनियर्स। तो कल हमारी क्लास सुबह के टाइम पे होगी, और सुबह से मुराद ये है कि 8:30, 8:30 पे कल हम लोग मिलेंगे,
और अगर वक्त ने साथ दिया और आपने साथ दिया तो शायद हम इस चैप्टर को वाइंड अप भी कर लें, क्योंकि तो अब इसमें कुछ रह नहीं गया, बाकी सारी बातें बहुत ज्यादा आसान है। तो पढ़ के आइएगा, समझ के आइएगा, सीख कर आइएगा। कल मुलाकात करते हैं मजीद बातों के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।